Some interesting fact about birds. Fact number 1. मुर्गा अपनी बांग लाउड क्रो के लिए जाना जाता है, जो यह सुबह सुबह देता है। यह आदत उसकी दिन की शुरुआत का एक अभिन्न अंग है। फैक्ट नंबर 2. उल्लू अपनी गर्दन को 270 डिग्री तक घुमा सकता है, जो इसे अपने शिकार को देखने के लिए सिर को पूरी तरह से घुमाए बिना चारों ओर देखने की अनुमति देता है। फैक्ट नंबर 3. ईगल की दृष्टि इंसानों की दृष्टि से लगभग 8 गुना अधिक तेज होती है। यह बहुत दूर से अपने शिकार को आसानी से देख सकता है, जिससे यह एक उत्कृष्ट शिकारी बनता है। ऐसी और वीडियो के लिए हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जानें इंटरेस्टिंग फैक्ट्स।